الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الميامين ولعنة الضائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم وارثين. ناظرین کرام، سب سے پہلے خداوند متعال کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند متعال نے ہمیں توفیق دی کہ ہم ماہ مبارک رمضان کی اس نعمت سے بہرمند ہوں. کسی بھی نعمت کا شکر یہ ہے کہ اس نعمت سے بہترین استفادہ کیا جائے، اور ماہ مبارک رمضان خدا کی نعمتوں میں سے ایک ایسی نعمت ہے کہ جس کا شکر ہم ادا نہیں کر سکتے ہیں. دیکھیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے خطبہ شعبانیہ میں ماہ مبارک رمضان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ شہر دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ، کہ ماہ مبارک رمضان خداوند متعال کا وہ مہینہ ہے کہ جس میں انسان کو خدا کی ضیافت کی طرف دعوت دیا گیا ہے، کہ جس میں پروردگار خود انسان کا میزبان قرار پا رہا ہے، انسان کو خدا نے اپنی مہمانی کی طرف دعوت دی ہے. دیکھیں عزیزان گرامی قدر، خداوند متعال کی مہمانی اور ہماری مہمانی میں بہت فرق پایا جاتا ہے. الہی ضیافت میں اور مادی ضیافت میں بہت زیادہ فرق ہے. رسول اکرم فرما رہے ہیں کہ شہر دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ، یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں پروردگار نے انسان کو اپنی مہمانی کی طرف بلایا ہے، دعوت دی ہے. انسانی ضیافت اور الہی ضیافت میں فرق یہ ہے کہ انسانی ضیافت محدود ہے لیکن الہی ضیافت محدود نہیں. انسانی ضیافت مادی ضیافت ہے لیکن پروردگار کی ضیافت الہی اور معنوی ضیافت ہے. انسانی ضیافت میں انسان، مادی ضیافت میں انسان صرف اپنے شکم کو پر کر سکتا ہے یعنی یا اپنی لذتوں کو کامل کر سکتا ہے، لیکن الہی ضیافت میں انسان جس قدر اس ضیافت سے استفادہ کرنا چاہے وہ اس قدر اس سے زیادہ استفادہ کر سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ استفادہ کر سکتا ہے، اس کے حدود نہیں. الہی ضیافت اور مادی ضیافت میں ایک اور فرق یہ ہے کہ الہی ضیافت کے ذریعے سے انسان تکامل کی طرف جاتا ہے، بلندی کی طرف سیر کرتا ہے، لیکن مادی ضیافت کے ذریعے سے انسان تکامل کی طرف اس طرح سے نہیں جا سکتا. تو بس عزیزان محترم، خداوند متعال کہ یہ جو مہینہ ہے کہ جس میں خداوند متعال نے ہمیں دعوت دی ہے، انسان کو چاہیے کہ اس دعوت سے بھرپور استفادہ کرے. پروردگار کے اس مہینے میں خدا نے جو ہمارے لیے ضیافت بچھائی ہے، جو سفرہ بچھایا ہے، اس میں مغفرت ہے، اس میں پروردگار کی عبادت ہم کر سکتے ہیں، اس میں ہم اپنے گناہوں کو بخشوا سکتے ہیں، رحمتوں کا یہ سفرہ ہمارے لیے پروردگار نے بچھایا ہے. اس ماہ میں خداوند متعال کی رحمتیں مسلسل انسان پر نازل ہو رہی ہیں. اب یہ انسان پر ہے کہ انسان کس طرح سے اس سفرے الہی سے استفادہ کرتا ہے، کس طرح سے اس سفرے سے استفادہ کرتا ہے. عزیزان محترم، انشاءاللہ ان مختصر ایام میں انشاءاللہ 3 دن آپ کے حضور ہوں گے، اور ان 3 دنوں میں ہم انشاءاللہ دعائے افتتاح کے حوالے سے آپ سے ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے. دعائے افتتاح کہ جو منسوب ہے ہمارے زمانے کے امام زمان عجل اللہ تعالی فرج و شریف سے، ایک ایسی دعا کہ جسے ماہ مبارک رمضان میں زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے، اور یہ دعا وہ دعا ہے
कि जिसे खुद इमाम ज़माना से मंसूब किया गया है। उलमा हमारे बुजुर्गान अक्सर उलमा इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये दुआ खुद इमाम ज़माना से नकल हुई है। इस दुआ में बहुत से आली मजामीन बयान किए गए हैं कि अगर इंसान इन मजामीन से इस्तेफादा करना चाहे तो यकीनन इस माह मुबारक रमज़ान का हक अदा कर सकता है। अगर माह मुबारक रमज़ान में इस दुआ से हम इस्तेफादा करना चाहते हैं तो हमें खुद इस दुआ के मफाहिम को देखना होगा कि इस दुआ में हमारे लिए कौन से मफाहिम पोशीदा हैं, इस दुआ के हकीकत तक पहुंचना होगा। अगर इस दुआ को हम तकसीम करें चंद हिस्सों पर तो कुल्ली तौर पर हम ये कह सकते हैं कि इस दुआ को तीन हिस्सों में हम तकसीम कर सकते हैं। पहला हिस्सा दुआ का कि जो खुदा की हम्द सना पर मुश्तमिल है, खुदावंद मुताल की हम्द की गई है, खुदा की सिताइश बयान की गई है, खुदावंद मुताल की बुजुर्गी बयान की गई है। और इसी तरह से इस दुआ का दूसरा हिस्सा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की शान और उन पर दुरूद व सलाम पर मुनहसिर है। और इसी तरह से इस दुआ का जो तीसरा हिस्सा है वो मुख्तस है इमाम ज़माना अज्जलल्लाह ताला फ़र्जो शरीफ से, कि जिसमें उनके इलाही हुकूमत के बारे में जो है तज़किरा किया गया है, अदल इंसाफ के बारे में तज़किरा किया गया है, और इसी तरह से आदाब मुंतज़रीन को बयान किया गया है कि एक मुंतज़िर को किस तरह होना चाहिए, किस तरह से वो अपने इमाम का इंतज़ार इसे करना चाहिए। तो इंशाल्लाह इस मुख्तसर वक्त में इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम इस दुआ के उस तीसरे हिस्से को बयान करें कि जिसमें हम अपने इमाम की मारिफत को हासिल करें और इस मारिफत को हासिल करने के बाद हम इस माह मुबारक रमज़ान की नेमत से इस्तेफादा करते हुए अपने दिलों को आइमा अलैहिस्सलाम के नूर से इंशाल्लाह मुनव्वर करें, अपने दिलों को आइमा अलैहिस्सलाम के नूर से और बिलखुसूस इमाम ज़माना अज्जलल्लाह ताला फ़र्जो शरीफ के नूर से अपने दिलों को मुनव्वर करें। देखें ज़ाने गिरामी क़द्र रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अपनी मुबारक हदीस में बयान करते हैं कि मन माता वलम यारिफ इमाम ज़मान ही माता मीततन जाहिलिया, कि जो शख्स मर जाए और यहाँ तक कि वो अपने ज़माने के इमाम को ना पहचाने, उसकी मारिफत हासिल ना करे, तो गोया वो जहालत की मौत मरा। देखिए अज़ीज़ाने गिरामी, मारिफत इमाम हर दौर में लाजिम व मलजूम है, ज़रूरी है इंसान के अपने इमाम की मारिफत हासिल करे। क्यों? क्योंकि इमाम वो वास्ता फैज़ है कि जिसके ज़रिए से हम तक खुदा की रहमतें पहुंचती हैं, खुदा की नेमतें हम तक पहुंचती हैं। कि जैसा कि देखें ज़ियारत जामे कबीरा में हम आइम्मा अलैहिस्सलाम को मुख्तलफुल मलाइका कहते हैं। मुख्तलफुल मलाइका का मतलब क्या है? मुख्तलफुल मलाइका का मतलब मलाइका के आने जाने की जगह, नुज़ूल मलाइका की जगह। अब ये क्यों कहा गया है अहले बैत को नुज़ूल मलाइका की जगह, मुख्तलफुल मलाइका क्यों कहा गया है? देखें जब परवरदिगार को अपनी रहमत इंसानों तक पहुंचाना होता है या परवरदिगार को अपनी नेमतें इंसानों तक अगर खुदा ने पहुंचाना होता है तो खुदा को एक वास्ते फेज़ चाहिए होता है कि जिसके ज़रिए से वो अपनी नेमतों को पहुँचाए। दरहकीकत अगर हम देखें को खुदावंद मुताल अपनी रहमतों को, अपनी नेमतों को इमाम के ज़रिए से हम तक पहुँचाता है। इमाम वास्ते फेज़ है परवरदिगार के दरमियान और हमारे दरमियान। यानी अगर खुदावंद मुताल को अपनी नेमत इंसान तक पहुँचानी हो तो वो इमाम के ज़रिए से पहुँचाता है, और मलाइका दर हकीकत सबसे पहले इमाम के कल्ब पर नाजिल होते हैं। खुदावंद मुताल अपनी रहमतों को किसी बियाबान पर नाजिल नहीं करता, किसी दरिया पर नाजिल नहीं करता, बल्कि हर ज़माने में एक इमाम मासूम होता है कि जिसका दिल इस कदर पाकीज़ा होता है, कि जिसका कल्ब इस कदर पाकीज़ा होता है कि मलाइका उस जगह पर नाजिल होते हैं और उसके बाद खुदा के रिस्क तमाम दुनिया तक पहुँचती है। खुदावंद मुताल अपनी नेमतों को तमाम दुनिया तक पहुँचाता है। तो अज़ीज़ाने गिरामी, इमाम मासूम दर हकीकत वास्ते फैज़ हैं।
अगर एक लम्हे के लिए इमाम का वजूद इस दुनिया में ना हो तो ये दुनिया महव हो जाएगी, ये दुनिया खत्म हो जाएगी, ये दुनिया बाकी नहीं रहेगी। तो इमाम दर हकीकत वास्ते फेज है। तो इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इन इस मुख्तसर औकात में हम ये बयान करने की कोशिश करेंगे कि हमारा राबता इमाम से किस तरह होना चाहिए, हमें इमाम के मुंतजिर होने की जो ताकीद की गई है, हमें इमाम का इंतज़ार हमें कैसे करना चाहिए, एक मुंतजिर के क्या फ़राइज़ हैं, उसे किस तरह से अपने इमाम का इंतज़ार करना चाहिए, और इसी तरह से इमाम की मारिफत कैसे हासिल होगी, और चंद और सवाल कि जिसमें यह है कि इमाम महदी अज्जलल्लाह ताला फरजो शरीफ जब जहूर फरमाएंगे तो उनकी जो हुकूमत होगी, जो आदलाना हुकूमत होगी, वो कैसे बरपा होगी, वो किन के हाथों इंशाल्लाह ये हुकूमत बरपा होगी, और उसके लिए कौन ज़मीरा फराहम करेगा। इंशाल्लाह इन्हीं अराइज के साथ इंशाल्लाह दूसरे जलसे में आपके हुजूर होंगे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।